हेलो मॉमीज। नवजात शिशु की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है और इसीलिए उन्हें आसानी से खांसी जुकाम पकड़ लेता है। वैसे भी अब सर्दी का मौसम आने वाला है। इस मौसम में बच्चों को जल्दी जल्दी जुकाम पकड़ लेता है, लेकिन ऐसी स्थिति में घबराने की ज़रूरत नहीं है। कुछ आसान घरेलू नुस्खों से हम अपने बच्चों को सुरक्षित रख सकते हैं। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के अनुसार बच्चों को 6 से 10 बार जुकाम होता है साल भर में। कई बच्चों को वायरस की वजह से जुकाम होता है, इसीलिए एंटीबायोटिक ही इसका इलाज है। अमेरिकन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स के अनुसार डॉक्टर के पर्चे में के बिना मिलने वाली ओवर द काउंटर दवाई 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए सुरक्षित नहीं है। इसीलिए बेहतर होगा कि आप घरेलू नुस्खों का ही प्रयोग करें। बच्चों के लिए भाप देना बहुत ही फायदेमंद होता है। नासिक मार्ग से म्यूकस को ढीला करके भाप देने के लिए आप कर सकते हैं। शिशु के कमरे में फेशियल स्टीमर या वेपोराइजर की मदद से भाप दें। 6 महीने से कम उम्र के शिशु के लिए बाथरूम में गर्म पानी के नल को बहने दें और शिशु को बाथरूम में 10 से 8 मिनट रहने दें। इससे उनके श्वास में भाप जाएगा और उनका म्यूकस ढीला हो जाएगा। बच्चों को सर्दियों के दिन में गर्म पानी हल्का गर्म पानी ही पीने की आदत डलवाएं। अगर आपका शिशु 1 साल से बड़ा है तो उसे आदत लगाएं कि आप ठंड में गर्म पानी ही पिएं। शिशु के जुकाम का इलाज गुनगुना पानी ही होता है। 6 महीने से के शिशु को गर्म पानी ठंडा करके दें। शिशु को जुकाम की दवा है सरसों तेल। 1 साल के बच्चों को जुकाम को इलाज के लिए सरसों का तेल बहुत ही असरकारी नुस्खा है। 1 चम्मच सरसों का तेल लें, उसमें लहसुन की कली, लौंग और 1 चुटकी अजवाइन का पाउडर मिलाएं और इसे गर्म करें। ध्यान रखें, लहसुन जलना नहीं चाहिए। अब इसे छन्नी से छान लें। इस मिश्रण गुनगुने होने से छाती और पीठ पे मालिश करें। नवजात शिशु को जुकाम होने पर शहद देना एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है, जो कि गले के इन्फेक्शन, खांसी और जुकाम की वजह से बार बार नींद टूटने का इलाज है। 1 साल से कम उम्र के बच्चों को शहद ना दें। 1 साल से अधिक उम्र के बच्चों को रात में सोने से पहले आधा चम्मच शहद दे सकते हैं। बच्चों के जुकाम का इलाज है अदरक। बच्चों में खांसी, जुकाम, कफ जमने के इलाज अदरक बहुत असरकारी है, पर ध्यान रखें कि अदरक आप अपने बच्चे को 1 साल के बाद ही, या कोशिश करें कि 2 साल से अधिक के ही बच्चों को दें, क्योंकि अदरक का स्वाद बहुत ही कड़वा होता है और इससे आपका शिशु और भी असहज हो सकता है। इसीलिए 2 साल से ऊपर के बच्चे को गुड़ के साथ अदरक का जूस निकाल के दें। इन सभी नुस्खों को करके हम अपने बच्चों को आने वाली सर्दियों में सुरक्षित रख सकते हैं। और हमें ध्यान रखना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा समय बच्चे मोजे और अच्छे गर्म कपड़े पहने रखें, और कभी भी ठंड में जाएं तो टोपी का प्रयोग अवश्य करें। ये सब करके हम अपने बच्चों को इस ठंड में सुरक्षित कर सकते हैं। हैप्पी विंटर्स मॉमी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है और आगे भी आप ऐसी जानकारियाँ चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।